और अभी अभी आरता भाई बिना छाता के था और इतनी तेज यार ट्रांसफार्मर फटा कि भाई मैं तो डर गया, एक तरह से सुन्न हो गया था बिल्कुल वहीं पे खड़ा खड़ा। मैं कह रहा भाई ऊपर से ये आग की बरसातें कहाँ से हो। तो हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। दोस्तों आज की जो व्लॉग की शुरुआत हो रही है भाई बाहर की साइड से। मैं बाहर कुछ काम से आया था तो मैं सोचा भाई क्यों ना यहीं से मैं व्लॉगिंग की शुरुआत कर दूं, तो मैंने यहीं से शुरुआत कर दी। अभी घर पे आ गया हूँ और आज बनी भाई करेली की सब्ज़ी, जो कि मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है और ना ही मैं खाता हूँ। तो भाई इसलिए मैं कचौड़ी लेके आऊँ, ये देखो। और आज भाई मैं खाऊँगा कचौड़ी के साथ रोटी। ये मेरा फर्स्ट टाइम है तो चलो भाई खाते हैं। तो दोस्तों भाई अभी बारिश आ रही है तो इसलिए भाई मैं छाता लेके आया हूँ। और अभी अभी आरता भाई बिना छाता के था और इतनी तेज यार ट्रांसफार्मर फटा कि भाई मैं तो डर गया, एक तरह से सुन्न हो गया था बिल्कुल वहीं पे खड़ा खड़ा। मैं कह रहा भाई ऊपर से ये आग की बरसातें कहाँ से हो रही है। भाई अभी अभी ये वाला ट्रांसफार्मर फट गया था। मैं नीचे से जा रहा था भाई, अचानक से ऊपर से चिंगारी सी भाई गिरने लगी थी और बहुत तेज आवाज आया था। मैं खा चला और बढ़ता गया यहाँ से। सो दोस्तों आज है भाई 21 तारीख और आज है भाई योगा डे। तो सबसे पहले तो हैप्पी योगा डे। और आज भाई 8वां इंटरनेशनल योगा डे है और कल मंडे था तो इसलिए भाई ब्लॉग नहीं करा क्योंकि कल मेरा फास्ट था। तो भाई वैसे पूरे दिन एनर्जी नहीं रहती तो अब कहाँ से मैं यार ब्लॉगिंग करूँगा। और ये वाला ब्लॉग यार मैं जल्दी ख़त्म कर रहा हूँ क्योंकि आज ही अपलोड करनी है। वैसे ही मैं अल्टरनेट डेज़ में अपलोड करता हूँ वीडियो, और ऐसे नहीं करूँगा तो भाई ये और लेट हो जाएगा। तो भाई आपने यहाँ तक वीडियो देखी इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना और साथ में वीडियो शेयर कर देना। अब मिलते हैं भाई अब आपको एक अगले व्लॉग में।